ହାଏ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଯଶମନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଙ୍ଗନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ପୁଣି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି। ଆଉ ହଁ, ଆଜି ଆମେ ଏଇ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓରେ କ'ଣ କଥା ହେବା ନା ନର୍ଭସ୍ ସିଷ୍ଟମ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ନର୍ଭସ୍ ସିଷ୍ଟମ ଉପରେ ମୋଷ୍ଟ ପସିବୁଲ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଲା, ଆଜି ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଆଉ ହଁ, ଆମେ ଏଇଭଳି ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ନର୍ସିଂ ରିଲେଟେଡ୍, ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍, ନର୍ସିଂ ରିଲେଟେଡ୍, ଆମର ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ବହୁତ ସାରା କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିସାରିଲୁଣି। ଯଦି ଆପଣମାନେ ସେସବୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିନାହାନ୍ତି, ଯାଇକି ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓର ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ଆପଣ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବେ, ନହେଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗେ, ନିଶ୍ଚିତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ଆପଣଙ୍କ ସବୁ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ସେୟାର କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଯେମିତିକି ସବୁ ପିଲା ଏଇ ଭିଡ଼ିଓର ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ପାଇପାରିବେ। ଆଉ ହଁ, ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଭଳି ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ମଧ୍ୟ ଦୁଇଟି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରୁଛୁ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର 4 ନମ୍ବରରେ ଗୋଟେ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେବାର ଅଛି। ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ 9 ନମ୍ବରରେ ଗୋଟେ ନର୍ସିଂ ରିଲେଟେଡ୍ ଗୋଟେ ଏମ୍ସିକ୍ୟୁ ୱେଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେବାର ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ 4 ନମ୍ବର 9 ନମ୍ବରର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣା ଅଛି, ତଳେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କର କମେଣ୍ଟର ଅପେକ୍ଷା ରହୁଛୁ, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ କମେଣ୍ଟର ରିପ୍ଲାଏ ଦେବୁ। ଆଉ ହଁ, ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନାହାନ୍ତି, ଏବେ ଯାଇକି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଅଲ୍ ରଖନ୍ତୁ, ଏଇଭଳି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ। ଆଉ ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମ ଫୋନ୍ପେ ଆଉ ପେଟିଏମ୍ ନମ୍ବର। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଛି, ଇନଫର୍ମେଟିଭ୍ ଲାଗିଛି, ଆଉ ଆମ ହାର୍ଡ଼ୱାର୍କକୁ ଆପଣମାନେ ସପୋର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର କାପାବୁଲ୍ ଅନୁଯାୟୀ ଆପଣମାନେ ଏଠି କିଛି ବି ଆମାଉଣ୍ଟ ପେମେଣ୍ଟ କରିପାରିବେ। ଆଉ ହଁ, ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ପେମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ଏମିତି ଆମକୁ ସପୋର୍ଟ କରିଥାନ୍ତୁ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଭଳିଆ ଏକ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିବୁ। ଆଉ ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା କ'ଣ କହି ରଖୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଏଠି ଆପଣଙ୍କର କିଛି ବି ଆମାଉଣ୍ଟ 100, 200, 300 ଯାହା ବି ହଉ ଏଠି ଆପଣ ପେମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ତା'ର ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ଆମକୁ ଏଇ ନମ୍ବରରେ ଆମର ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଅଛି, ଡାଇରେକ୍ଟ ଆମକୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେଣ୍ଡ କରନ୍ତୁ, ଦେନ୍ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆଡ୍ କରିଦେବୁ। ସେଥିରେ ଆମେ କିଛି OCC ରିଲେଟେଡ୍ ଟିପ୍ସ ଆଉ ଆମର କିଛି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ PDF ଆମେ ସେଠି ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରୁଛୁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯଦି ଆପଣ ସେ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆଡ୍ ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଆପଣମାନେ ଏଠି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ପେମେଣ୍ଟ କରିକି ଆମକୁ ତା ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ସେୟାର କଲେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ସେ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆଡ୍ କରିଦେବୁ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଯଦି ଆପଣ ଆମ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଆଉ ଟେଲିଗ୍ରାମ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ମଧ୍ୟ ଜଏନ୍ ହେଇନାହାନ୍ତି, ତଳେ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ବି ତା'ର ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ଯାଇକରି ଆପଣମାନେ ଶୀଘ୍ର ସେଠି ଜଏନ୍ ହେଇଯାଆନ୍ତୁ। ଆମେ ସେଠି କିଛି ବି ଅପଡ଼େଟ୍, କିଛି ବି ନ୍ୟୁ ଭିଡ଼ିଓ ଆସୁଛି, ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ପାଇପାରିବେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆସନ୍ତୁ ଆଜିର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ କ୍ଲାସ୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଆଜିର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ, ମୁଁ ଗତ ଯେଉଁ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ 2ଟି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଥିଲି, ତା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଆପଣଙ୍କୁ କରୁଛି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଥିଲା ନା, ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ ସୋନ୍ ଇନ୍ ଦ ଫଟୋଗ୍ରାଫ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟି ଥିଲା, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇ ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ରୁ ଦେଖିକରି ଏଇଟା କେଉଁ ଟାବ୍ଲେଟ୍ ବା କେଉଁ ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଠି ଚିହ୍ନିବାର ଥିଲା, ଠିକ୍ ଅଛି। ଅପସନ୍ ଦେଇଥିଲା କ'ଣ ନା, ଆଇରନ୍ ଫୋଲିକ୍ ଏସିଡ୍, ନା ଡଟ୍ସ, ନା MDT, ନା ଜିଙ୍କ୍ ଟାବ୍ଲେଟ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ବହୁତ ପିଲା ଭାବୁଛି, 100% ପିଲା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି, କୋଚିତ ଗୋଟେ 2ଟା ଭାବୁଛି କମେଣ୍ଟ, ଯେଉଁଟାକି ଟିକେ ରଙ୍ଗ ଆସିଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଲାଇଫ୍ ସାରା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଇଟା ଆମର କେଉଁ ଟାବ୍ଲେଟ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପସନ୍ ସି ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ MDT, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ମଲ୍ଟି ଡ୍ରଗ୍ ଥେରାପି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଜମା ବି ଭୁଲିବେନି, ନିଶ୍ଚିତ ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ନା, ଆମର MDT ଷ୍ଟ୍ରିପ୍। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଦେଖେଇ ଦେଉଛି MDT ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ ଆମର କ'ଣ ପାଇଁ ହୁଏ, କ'ଣ ହୁଏ ତା'ର। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ତ କ'ଣ କହିଲା ନା, ମଲ୍ଟି ଡ୍ରଗ୍ ଥେରାପି MDT ଏ କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଫ୍ 3 ମେଡିସିନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡାପ୍ସନ୍, କ୍ଲୋଫାଜିମାଇନ୍ ଆଣ୍ଡ ରିଫାମ୍ସିନ୍, ହାଜ୍ ବିନ୍ ଦ କର୍ନେଷ୍ଟୋନ୍ ଅଫ୍ ଲେପ୍ରୋସି ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ସିନ୍ସ ଦ 1980s ଆଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ୍ କାଟାଲିଷ୍ଟ ଫର୍ ଆଚିଭିଙ୍ଗ ଏଲିମିନେସନ୍ ଅଫ୍ ଲେପ୍ରୋସି ଆଜ୍ ଏ ପବ୍ଲିକ୍ ହେଲ୍ଥ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍। ତ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଆମର MDT ବା ଆମର ଯେଉଁଟା ମଲ୍ଟି ଡ୍ରଗ୍ ଥେରାପି, ସେଇଟା କ'ଣ ମଲ୍ଟି ଡ୍ରଗ୍, ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରୁଥିବେ, ମଲ୍ଟି ଡ୍ରଗ୍ ତା'ମାନେ ଆମେ କିଛି ଡ୍ରଗ୍ ମିଶେଇକରି ଦେଉ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କାହାର କମ୍ବିନେସନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡାପ୍ସନ୍, କ୍ଲୋଫାଜିମାଇନ୍ ଆଣ୍ଡ ରିଫାମ୍ସିନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଇ 3ଟାର ମେନ୍ଲି ଡ୍ରଗ୍ ଆମେ କ'ଣ କରୁ ନା ୟୁଜ୍ କରିଥାଉ କେଉଁ ଟାଇମ୍ରେ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଲେପ୍ରୋସି ଟାଇମ୍ରେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯେଉଁଟାକି କ'ଣ କରେ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଯେଉଁ ଲେପ୍ରୋସି ଥାଏ ତାକୁ ଆମର ପ୍ରିଭେଣ୍ଟ କରେ, ବା ଆମର ସେଇ ଲେପ୍ରୋସିର ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟରେ ଆମର ୟୁଜ୍ ହେଇଥାଏ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଭାବୁଛି ଆପଣ ନିଶ୍ଚିତ ବୁଝିପାରିଲେ ଆମର MDT କାହା ପାଇଁ ୟୁଜ୍ ହୁଏ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଲେପ୍ରୋସି ପାଇଁ ବା ଲେପ୍ରୋସିର ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ପାଇଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଜମା ବି କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେବେନି। ତ ଲେପ୍ରୋସି କ'ଣ ଆପଣମାନେ ଜାଣି ରଖନ୍ତୁ, ଲେପ୍ରୋସି ମାନେ ଆମେ ଓଡ଼ିଆରେ ଯାହାକୁ କହୁ କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କୁଷ୍ଠ ରୋଗ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସେଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଲେପ୍ରୋସି। ଆଉ ଲେପ୍ରୋସିଟା କ'ଣ ନା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ମେନ୍ଲି ଆମର କ'ଣ କରେ ନା, ସ୍କିନ୍ ଲିଜିଅନ୍କୁ ମେନ୍ଲି ଆଫେକ୍ଟ କରେ, ଆଉ କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ନର୍ଭସ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଆଫେକ୍ଟ କରେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଦେଖିଥିବେ ସ୍କିନ୍ ଲିଜିଅନ୍, ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ଏଇଭଳି ଟାଇପ୍ର ହେଇଯାଏ, ତ ତାକୁ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି କହିଥାଉ, ମେନ୍ଲି ଆମେ ତାକୁ ବୋଲି କହିଥାଉ କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଲେପ୍ରୋସି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଜମା ବି ଭୁଲିବେନି, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଏଇ ଯେଉଁ ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର MDT ଷ୍ଟ୍ରିପ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆମେ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯିବା। ତ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ ଥିଲା ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ, ତ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା
calculate EDD, that is our estimated date of delivery, if LMP last menstrual period was 7th May 2017. ठीक अछि जदि हमर 2017 मे 7 रे हमर LMP बा हमर लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड होउछि देन हमर एस्टिमेशन डेट ऑफ डिलीवरी केबे हमर एटा कैलकुलेशन करै पे आपनो कहितला ऑप्शन कोन देतला ना 14 फरवरी 2018 ना 14 जनवरी 2018 ना 13 फरवरी 2018 ना 13 जनवरी 2018 ठीक अछि जो माने एडीडी कैलकुलेशन ऑफ फार्मूला जानिथिबे से माने जमै भूल करिवेनी आ हो बहुत पिला राइट आंसर देखते हाँ किसी पिला रंग आंसर भी देखते तो एवं मन रखुद जमीक आप लाइफ सारा जमा ही भूल तो ठीक अच्छे आपको मुझे कही रखुच आर राइट आंसर कौन दैट इज ऑप्शन ए दैट इज 14th फरवरी 2018 ठीक अच्छे तो कमी कौन आप कैलकुलेट करेंगे आपको मुझे देखे दूसरी जमा भी कन्फ्यूज हो तो देखी नि देखो आपको इडीटर दुईट फर्मुला कहीदेवि इजिएस्ट फर्मुला भी कहीदेवि जोटा कि आपको पूरा कैलकुलेसन करने इजी हम ठीक अच्छे तो देखो आपको कौन देता कौ डेट देता देखो आपन को देता कौन दैट इज 7th May 2017 हूँ कौन दैट इज आम LMP ठीक अच्छे 7th May 2017 ठीक अच्छे तो 7th May 2017 आम एस्टिमेटेड डेट केब आम जब कैलकुलेसन करवा आमर कही फर्मूला आप दुईट रहा तो गोटे फर्मूला कौन ना आप 9 मंथ से आड करेंगे तो देखो आम मे जी 9 मंथ आड करे देन जब आम 7 डेज आड करे देन आमर के देखो आपको कही रखुच दैट इज आम के दैट इज आम 14 देखो ये आम 7 डेज आड है 14 दैट इज आम मे जी 9 मास आड करवा देन हम आम के फेब्रुआरी तो 14 फेब्रुआरी केते हेइ जीवो एटा हबो 2018 ठीक अछि तो 14 फरवरी 2018 जोटा कि मु आपन कहली सेटा हो जे हमर राइट आंसर तो देखंतु आपन को आ गोटे इजीएस्ट मेथड कहि रखु छी तो देखंतु आपन को डेट केबे दैथिला दैट इज हमर केते दैट इज 7th May 2017 ठीक अच्छे तो देखो 7th May 2017 आम जब इजिएस्ट मेथड में कैलकुलेट करवा आम जो सेकेंड मेथड में कैलकुलेट करवा केमी करवा जोटा कि देखो आड 7 डेज तो आम 7th May 7 आड करदे दैट इज के 14 देन देखो देन आड 1 ईयर 1 ईयर आड कले आमर केते हेला दैट इज हेला केते 2018 ठीक अच्छे देन देला कौन देन सबस्ट्राक्ट 3 मंथ्स तो आम मे रु जो 3 मासे आम सबस्ट्राक्ट करदे आम माइनस करदे केट इज होते फेब्रुआरी तो इजिएस्ट मेथड देखो 14 फरवरी 2018 आपति करेंगे यही दुईट उपाय आपति करेंगे यही फर्मुला को अप्लाई करेंगे निश्चिंत आप राइट आंसर आसो जदि आप सेकेंड फर्मुला यूज करके आम एडिट कैलकुलेसन करूँ देन आप इयर पर ध्यान देवर अच्छे इयर को आडजस्ट करार अच्छे मेनली कौन ना जनवरी फेब्रुआरी मार्च मसने इयरटा सेम रुए इयरटा को गोटे वर्ष आड करा पड़ न था ठीक अच्छे तो भाव आप निश्चिंत बुझीपारे तो निश्चिंत आपको प्राक्ट करूँ गोटे गोटे डेट को लेकर आपचिंत कनफर्म हो तो आसतु आज इंटरेस्टिंग क्लास आम नर्भस सिस्टम करवा तो आज इंटरेस्टिंग वीडियो रो फास्ट क्वेश्चन देखते आप कौन अच्छी क्वेश्चन नंबर 1 दैट इज बेल्स पाल्सी इज ड्यू टू द इंजुरी ऑफ व्हिच क्रानियल नर्व ठीक अच्छे देखो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन तो कौन कहला आमर बेल्स पाल्सी को क्रानियल नर्व इंजुरी आमर हो ठीक अच्छे तो बेल्स पाल्सी आम कौ क्रानियल नर्व इंजुरी होता है आपको राइट आंसर कहार अच्छे आ हाँ जब आपको जना तले सांगे सांगे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु तो देखो ऑप्शन कौन देट इज ट्राइजेमिनाल नर्व ना फेसियाल नर्व ना ट्रक्लीयर नर्व ना हाइपोक्लोसल नर्व ठीक अच्छे तो कौ नर्वर इंजुरी आम बेल्स पाल्सी होता है आपको ये राइट आंसर कहार अच्छे तो राइट आंसर कौन हम देखो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ए क्वेश्चन बहुत थर भी रिपीटेड होती तो आर राइट आंसर कौन दैट इज आम बेल्स पाल्सी कौ नर्व आम अफेक्टेड होता है दैट इज ऑप्शन बी फेसियाल नर्व ठीक अच्छे तो फेसियाल नर्व जब आम किसी भी डिफेक्ट हो इंजुरी होन आम बेल्स पाल्सी देखा जाए ठीक अच्छे तो देखो आपको एक्सप्लेनेशन देखे देखो कौन कहला ना बेल्स पाल्सी इज ए फॉर्म ऑफ फेसियाल पैरालिसिस रिजल्टिंग फ्रॉम ए डिसफंक्शन ऑफ द क्रानियल नर्व भी डबल आई जोटा कि केते रिजमर 7th क्रानियल नर्व ठीक अच्छे दैट रिजल्ट्स इन द इनएबिलिटी टू कंट्रोल फेसियाल मसल्स ऑन दि अफेक्टेड साइड तो कौन कहला ना बेल्स पाल्सी गोटे फर्म कहार दैट इज आम फेसियाल पैरालिसिस ठीक अच्छे तो ये मेनली कौन हुए ना आम क्रानियल नर्व भी डबल आई आम 7th क्रानियल नर्व टी अफेक्टेड होता है जो आम 7th क्रानियल नर्व टी कौन दैट इज आम फेसियाल नर्व ठीक अच्छे तो यहाँ मेनली कौन कराए दैट इज आम कौन कराए ना आम फेस रो मसल थाए मेनली कौन हुए ना वन साइडेड आम अफेक्टेड होता है जो थी कौन हुए ना आम गेस्चर आम फेस रो गेस्चर थाए
चेंज हो जाए तो देखो आपको जमी इमेज देखी आपर से गोटे सैड्रे पारालीसीस भाया हो तो ठीक अच्छे आपने इमेज को देखो आ मन रखु तो ठीक अच्छे तो भाई आप निश्चित बुझीपारे तो आम बेल्स पाल्सी को नर्व अफेक्टेड होता है दैट इज आम सेभेन्थ क्रैनियल नर्व दैट इज फेसियल नर्व तो ठीक अच्छे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दुई नंबर क्वेश्चन आप कौन अच्छी ना व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज ए न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट ठीक अच्छे तो यही जो चारिटे ऑप्शन देती है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट किए आपको ये बाछबार अच्छे तो देखो मेनिंजाइटिस गोटे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट ना स्कोलियोसिस गोटे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट ना मेनिंजोसील गोटे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट ना एनसेफालाइटिस गोटे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट तो ठीक अच्छे तो देखा राइट आंसर के जनाज आपको जना था सागे सागे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिखाँ तो देखो कौन कहला ना न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट तो ठीक अच्छे आपने निश्चित जानते हैं मेनिंजाइटिस कौन दैट इज मेनिंजाइटिस हो इनफ्लामेशन ऑफ द मेनिंजेस तो जो ब्रेन रो स्पाइनल कॉर्ड आउटर कवरिंग यदि इनफ्लामेशन होन आम मेनिंजाइटिस कही था देन देखो एनसेफालाइटिस कौन दैट इज इनफ्लामेशन ऑफ द ब्रेन यदि इनफ्लामेशन ऑफ द ब्रेन होने एनसेफालाइटिस कही था देन देखो स्कोलियोसिस कौन स्कोलियोसिस कहले आपने जानते हैं नॉर्मल स्पाइनल कॉर्ड नॉर्मल हो कौन दैट इज स्ट्रेट किंतु स्कोलियोसिस रे कौन हुए दैट इज कौन हुए ना अबनॉर्मल लैटरल कर्व ऑफ स्पाइन यदि अबनॉर्मली यदि स्पाइन टा लैटरली कर्व हो जाए आम कौन कही था दैट इज आम स्कोलियोसिस तो से रिगार्डिंग मुझे डिटेल्स कहीदेवि तले तो देखो आपको कौन कहला स्कोलियोसिस तो आप जानीगले तो यही जो सब रहा तीन टी आम कहीं भी न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट नुह तो आम राइट आंसर कौन है दैट इज मेनिंजोसील तो मेनिंजोसील कहे कौन आप देखे दूसरी तो देखो तो कौन कहला देखो ये प्रोट्यूजन ऑफ द मेनिंजेस थ्रू ए गैप इन द स्पाइन ड्यू टू कंजेनाइटल डिफेक्ट तो कौन कहला ना आम गोटे प्रोट्यूजन हो जाए कौन ना आम मेनिंजेस जो स्पाइनल कॉर्ड और आउटर कवरिंग रहा से गोटे प्रोट्यूजन हो जाए जोटा कि कौन ना आम ठीक से फिलअप हो न था कौ टाइम ना आम बाथ टाइम जो रहा आम बेबी आम प्रेगनेंसी टाइम ठीक अच्छे तो भाई आप निश्चित बुझीपारे कौन ना मेनिंजोसील ठीक अच्छे तो मन रखुद मेनिंजोसील हूँ कौन दैट इज आम न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट देखो आपको कही स्कोलियोसिस आपको डिटेल्स कहूँ तो देखो स्कोलियोसिस कौन स्कोलियोसिस इज ए मेडिकल कंडीशन इन व्हिच ए पर्सन स्पाइन हाज ए साइड वे कर्व द कर्व इज यूजुअली एस और सी शेप जोटा कि आपको कहली कौन हो जाए ना जोटा कि नॉर्मल आम स्ट्रेट थाए स्पाइनल कॉर्ड से कौन हुए ना मेनली कर्व हो जाए लैटरली जोटा कि आम सी शेप ना आम एस शेप हो जाए ठीक अच्छे तो देखी नंतु आम के प्रकार आम स्कोलियोसिस स्कोलियोसिस कोड कोड देखा जाए तो देखी नंतु आम रहा हेल्दी स्पाइनल कॉर्ड जोटा कि आम स्ट्रेट थाए देन देखो ये कहला कौन दैट इज थोरासिक स्कोलियोसिस जोटा कि आम थोरासिक रीजन में आम जब कर्व हो जाए लैटरली कर्व हो जाए आम कौन कहू दैट इज थोरासिक स्कोलियोसिस देन देखो लुम्बार स्कोलियोसिस कौन दैट इज आम लुम्बार रीजन में जब आम कर्व हो स्पाइनल कॉर्ड ताको आम कौन बोली कहते लुम्बार स्कोलियोसिस देन देखो थोराको लुम्बार स्कोलियोसिस कौन दैट इज आम जो थोरासिक लुम्बार रो जो पार्ट रहा जो कनेक्शन रहा से कनेक्शन में जब आम कर्व होने कौन बोली कहू दैट इज थोराको लुम्बार स्कोलियोसिस देन देखो कंबाइंड स्कोलियोसिस कहले कौन दैट इज आम थोरासिक रे भी हो देन लुम्बारे भी हो ठीक अच्छे दुईट जगार हो देखो ये छाड़ी अच्छी ठीक अच्छे तो आम कौन बोली कही दैट इज आम कौन बोली कही दैट इज कंबाइंड स्कोलियोसिस ठीक अच्छे बाबूजी आपने गोटे ब्रीफ नलेज पाइले स्कोलियोसिस कौन आपंक जो रहा मेनिंजोसील कौन तो आम एवं नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप नर्भस सिस्टम उपर कौन अच्छी ना ए पर्सन प्रेजेंट इन इमरजेन्सी ऑन एग्जामिनेशन ही इज फाउंड टू ओपन आईज ओनली ऑन पेन स्टिमुली ही सेज इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स एंड मूव्स हिज लिप्स ऑन कमांड्स हिज जीसीएस इज ठीक अच्छे तो आपको ये जीसीएस पचारे गोटे पर्सन रीसीएस के कौन अच्छी ना आम ओपन आई आम पेन स्टिमुलस दे तार आखि ओपन होन इनअप्रोप्रिएट वार्ड कौच देन मुव्स लिम बाय कमांड ठीक अच्छे तो आम कमांड दे तार लिम को मुव कर तो तार आम जीसीएस केमर जो रहा कौन दैट इज आम ग्लास्गो कोमा स्केल स्कोर आम के ठीक अच्छे तो आप मन पकातु आप जो ग्लास्गो कोमा स्कोर आम से आपते कौन काल्कुलेट करेंगे बोली ठीक अच्छे तो मन पकई कि जल्दी जल्दी राइट आंसर दे दिंतु ना मुझे आपको राइट आंसर कहीदेवि फुल्ली एक्सप्लेनेशन करदेवी जमी देख जमा भी आपने भूलिबे ना ठीक अच्छे तो देखा कैसे पाला राइट आंसर जना आपको जब राइट आंसर जना था सागे सागे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु तो आर रईट आंसर कौन हम देखो आर रईट आंसर इज
ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज 11। तो आमर जीसीएस ए आमर जो रही पेसेंट टी तार जीसीएस केते दैट इज 11। ठीक अच्छे तो देखु आपको मुझे कही रखुची तो जीसीएस जो आम चार्टा कौन आपत कालकुलेट करेंगे बोली। ठीक अच्छे तो भलसे देखु आपको कौन ये रेस्पन्स देखिए ये सैड्रे आपुच्च यहाँ हूँ स्कोर देन देखो आम जो रहा तीन टा बिहेवियर जोटा कि आम देखिकी आम जीसीएस कालकुलेट करते गोटे रहा कौन दैट इज आई ओपनिंग गोटे रहा वर्बल रेस्पन्स गोटे रहा मोटर रेस्पन्स। ठीक अच्छे तो आई ओपनिंग रे केते स्कोर दैट इज आमर चार स्कोर जदि आम आखि स्पन्टानियस नॉर्मली स्पन्टानियस ओपन होते स्कोर दबा दैट इज चार स्कोर दबा जमी टू स्पीच जदि आम डाकिले आखि से खोलुची देन आमत स्कोर दबा दैट इज तीन स्कोर दबा टू पेन जदि आम किसी पेन स्टिमुलस दे आखि ओपन होन आम कैसे स्कोर दबा दैट इज दुई दबा देन जब किसी भी रेस्पन्स होने के स्कोर दबा दैट इज एक दबा। ठीक अच्छे भाव आप निश्चित बुझीपारे जदि न बुझीपारे भलसे देखु आ नोट्रे लिखिकी रखु। ठीक अच्छे तो वर्बल रेस्पन्स कौन कहला ना वर्बल रेस्पन्स देखो आम पाँच स्कोर हूँ वर्बल रेस्पन्स तो फास्ट देखो पाँच केते ना ओरिएंटेड टू टाइम पर्सन एंड प्लेस यदि आम ओरिएंटेड अच्छी आम गोटे पेसेंट को पचारे सी आप कौटी अच्छा आपना कौन जी सी कही पारे देन तार स्कोर हूँ पाँच देन जब कन्फ्यूज अच्छी। ठीक अच्छे कन्फ्यूज अच्छी मैंने जापार नहीं कौटी अच्छी ना कौन भी सी जापार नहीं कन्फ्यूज होन आम के स्कोर देखा दैट इज चार। ठीक अच्छे देन जब इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स जब आम इनअप्रोप्रिएट वर्ड कौन जोटा कि आम किसी भी गोटे सेन्टेन्स करूनी क्रिएट करूनी देन आम के स्कोर देवा दैट इज आम देवा तीन स्कोर देन जब इन कंप्रेहेंसिव साउंड जब आम किसी भी इनकम्प्रेसीव साउंड क्रिएट करेंगे आपंथे पेसेंट मैंने यही भाव साउंड करती देन आम कैसे स्कोर देवा दैट इज दुई देवा देन जब नो रेस्पन्स जब किसी भी रेस्पन्स होनी देन आम एक स्कोर देवा। ठीक अच्छे तो भलसे देखो ये आपको डिटेल्स से बुझे दे तो भलसे मन रखु भलसे देखु तो देखो तापर कौन कहला ना मोटो रेस्पन्स मोटो रेस्पन्स किए आसला ना हाथ गोड़ जो सब आसला तो हाथ गोड़े कौन देखो ये छः स्कोर होगी मोटो रेस्पन्स देखो फास्ट कौन देला ना उबे कमांड जदि आपको उबे कमांड आपड़ जब कहे हाथ उठाओ हाथ उठेले गोड़ उठाओ गोड़ उठेले देन तार स्कोर केते दैट इज छः देन मूव्स टू लोकलाइज पेन जदि आपको पेन देलापर सी मैंने मूव कले हाथ गोड़ देन हो तार स्कोर हूँ पाँच देन चार के देखो फ्लेक्स टू विथड्र फ्रम पेन कौन कले आम पेन देले कि सी विथड्र कले फ्लेक्सन निज आड़ टाणी ने आम कौन बोली कह दैट इज आम स्कोर के दबा हेटी दैट इज दबा चार देन देखो आबनर्माल फ्लेक्सन आबनर्माल फ्लेक्सन जब पूरा ये हाथ को पूरा मोड़ी दिखती आबनर्माली फ्लेक्सन करती आम के स्कोर दबा दैट इज तीन स्कोर दबा आबनर्माल एक्सटेनसन जब ओल्टा हाथ को ओल्टा मानने मोड़ा भाया करती आबनर्माल एक्सटेनसन आम के स्कोर दबा दैट इज दबा दुई। ठीक अच्छे देन जब किसी भी रेस्पन्स होनी देन तुम आम एक। ठीक अच्छे तो जीसीएस बेस्ट स्कोर हूँ 15 आमर लोएस्ट स्कोर है 3। ठीक अच्छे जमा भी जीसीएस लोएस्ट स्कोर आपने जीरो जमा भी कहेनि। ठीक अच्छे तो सब थे देखो नो रेस्पन्स मैंने वन। ठीक अच्छे आपश्चिंत आपको स्क्रीनशॉट मारी रखु ना आपको निश्चय एवं खाता कलम लिखिक रखु तो देखो आपको सीट कौन देता ना गोटे पेसेंट अच्छी जीक कौन करुच्ची आमर जोटा कि तार पेन को तार आखि ओपन हो आमर ये के स्कोर पाला दैट इज दुई पाला। ठीक अच्छे देन कौन थी ना इनअप्रोप्रिएट वर्ड क्रिएट करुच्ची आमर के दैट इज तीन पाला तो ये के तीन दुई पाँच। ठीक अच्छे तापर कौन कही ओबे कमांड सी ओबे कमांड करुच्ची देन तार के स्कोर है मोटर में दैट इज छाला तो आपको मिसाई देते दुई तीन पाँच छः एगार तो दैट इज स्कोर जीसीएस इज 11। ठीक अच्छे तो आपने निश्चिंत बुझीपारे भावुची तो देखी ना ये आपको सैया देता जोटा कि इनअप्रोप्रिएट वर्ड कौन पेन स्टिमुलस दे आखि ओपन करम आम कमांड दे मूव करुच्ची। ठीक अच्छे तो भावुच आपने निश्चिंत बुझीपारे तो आम एवं नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो देखो 4 नंबर क्वेश्चन जोटा कि आपको राइट आंसर कहार अच्छी देखो भलसे इमेज टी देखो देन राइट आंसर आपने कमेंट में कमेंट करेंगे तो देखो 4 नंबर ह्वाट इज द फोसा कॉल्ड तो देखो यही जो हाथ जो मझे आम जो फोसाटा थाए तो से फोसा को आम कौन बोली कही था ये आपको राइट आंसर कमेंट करार अच्छे। ठीक अच्छे ऑप्शन देखो आपको आम ओलिग्रानन फोसा कहू ना मांडिबुलर फोसा कहू ना पॉपलीटेल फोसा कहू ना क्यूबाइटल फोसा बोली कही था। ठीक अच्छे तो कौ फोसा कही था आम ये जो एल्बोर जो रहा आम अपोजिट्रे आम कौ फोसा बोली कही था ये आपको राइट आंसर कहार अच्छे तो जदि आपको राइट आंसर जना था सांगे सांगे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु आम जापरू के राइट आंसर जना था आते पिला भलसे प्रिपेरेसन को जारी रखिंट। ठीक अच्छे तो आपको वेट रहा निश्चिंत आपमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु आ हाँ जब आपको राइट आंसर जाना न था आपको मुझे नेक्स्ट वीडियो में फुल्ली एक्सप्लेनेशन सह राइट आंसर कहीदेवी तो ठीक अच्छे तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन को भी जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 5 नंबर क्वेश्चन आप कौन अच्छी तो क्रानियल नर्व
ହ୍ୱିଚ୍ ରେଗୁଲେଟ୍ସ ହାର୍ଟ ରେଟ୍ ଇଜ୍, ତ କ'ଣ କହିଲା? ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଆମର କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ କେତୋଟି, କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ ହେଉଛି 12ଟି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ କ'ଣ କହିଲା ନା କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ, କେଉଁ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ ଆମର ରେଗୁଲେଟ୍ ହାର୍ଟ ରେଟ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ କେଉଁ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭଟି ଆମର ହାର୍ଟ ରେଟ୍କୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିଥାଏ, ଏଇଠି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଛି। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଅପ୍ସନ୍ରେ ଏଇଠି ତା ଡାଇରେକ୍ଟ ନାଁ ନ ଦେଇକରି ତାର କେତେ ନମ୍ବର ସେଇଟା ଆମର ଦେଇଦେଇଛି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ସେଇ ନମ୍ବରରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଚିହ୍ନିବାର ଅଛି ସେଇଟା ଆମର କେଉଁ ନର୍ଭ ବୋଲି। ଭି ଡବଲ୍ ଆଇ ନର୍ଭ, ନା ଭି ଟ୍ରିପଲ୍ ଆଇ ନର୍ଭ, ନା IX ନର୍ଭ, ନା X ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ କେଉଁ ନର୍ଭ ଆମର ରେଗୁଲେଟ୍ ହାର୍ଟ ରେଟ୍, ତ କେଉଁ ନର୍ଭ ଆମର ହାର୍ଟ ରେଟ୍କୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିଥାଏ। ତ ଦେଖିବା କେତେ ପିଲାଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ଅଛି, ଆଉ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ଥାଏ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତଳେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ଏ କ୍ଲାସ୍ଟି କିପରି ଲାଗୁଛି ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ କମେଣ୍ଟ କରିପାରିବେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏକ୍ସ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ରହିଲା କ'ଣ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର 10 ନମ୍ବର କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ରେଗୁଲେଟ୍ ହାର୍ଟ ରେଟ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଭାବୁଛି ଆପଣଙ୍କର ନିଶ୍ଚିତ ମନେ ରହିବ, ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଦେଖେଇ ଦେଉଛି ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍। ଦେଖନ୍ତୁ ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍ କ'ଣ କହିଲା ନା, ତ 10th କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଏକ୍ସ, ଇଜ୍ ଦ ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ। ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଟା ମନେ ରଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆମର ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ ହେଉଛି କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ। ଦ ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ ଇଜ୍ ରେସ୍ପନ୍ସିବଲ୍ ଫର୍ ସଚ୍ ଭାରିଏଡ୍ ଟାସ୍କ ଆଜ୍ ରେଗୁଲେଟିଂ ହାର୍ଟ ରେଟ୍, ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରୋଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନାଲ୍ ପେରିଷ୍ଟାଲସିସ୍, ସ୍ୱେଟିଂ ଆଣ୍ଡ କ୍ୱାଇଟ୍ ଏ ଫ୍ୟୁ ମସଲ୍ ମୁଭମେଣ୍ଟସ୍ ଇନ୍ ଦ ମାଉଥ୍ ଇନକ୍ଲୁଡ଼ିଂ ସ୍ପିଚ୍। ତ କ'ଣ କହିଲା, ଆମର 10th କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ, ଯେଉଁଟାକି କ'ଣ ଆମର ଏଇଟା ଲଙ୍ଗେଷ୍ଟ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ। ତ ଆଉ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଆମର ଏଇ ଭାଗସ୍ ନର୍ଭଟା କାହା କେଉଁଥିପାଇଁ ଆମର ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ହାର୍ଟ ରେଟ୍ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିଥାଏ, ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରୋଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନାଲ୍ ପେରିଷ୍ଟାଲସିସ୍ ମୁଭମେଣ୍ଟକୁ ବି ମଧ୍ୟ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିଥାଏ, ଦେନ୍ ସ୍ୱେଟିଂ ଆଣ୍ଡ କ୍ୱାଇଟ୍ ଫ୍ୟୁ ମସଲ୍ ମୁଭମେଣ୍ଟସ୍ ଇନ୍ ମାଉଥ୍, ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ସ୍ପିଚ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ବୁଝିପାରିଲେ। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଦେଖେଇ ଦେଉଛି ଆମର କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ ଯେଉଁ 12ଟି ରହିଲା ତାର ନାଁ କ'ଣ ଆଉ ତାର କାମ କ'ଣ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଦେଖି ନିଅନ୍ତୁ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭସ୍, ତ ଆମର କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ କେତୋଟି ଆପଣମାନେ ଜାଣିଲେ? 12ଟି କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭଟି କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଆଇ କ'ଣ, ଆଇ ଆମର କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭଟି ଅଲ୍ଫାକ୍ଟୋରି ନର୍ଭ। ତ ଅଲ୍ଫାକ୍ଟୋରି ନର୍ଭ ଆମର କ'ଣ ରେଗୁଲେଟ୍ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ମେଲ୍, ତ ଆମର ସ୍ମେଲ୍କୁ କିଏ ରେଗୁଲେଟ୍ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅଲ୍ଫାକ୍ଟୋରି ନର୍ଭ। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଅପ୍ଟିକ୍ ନର୍ଭ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କ'ଣ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଡବଲ୍ ଆଇ ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଡବଲ୍ ଆଇ କ୍ରାନିଆଲ୍ ନର୍ଭ କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ଟିକ୍ ନର୍ଭ। ତ ଅପ୍ଟିକ୍ ନର୍ଭ କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସାଇଟ୍, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଭିଜନ୍କୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ, ଅପ୍ଟିକ୍ ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ଟ୍ରିପଲ୍ ଆଇ, ଟ୍ରିପଲ୍ ଆଇରେ କ'ଣ ଆସିଲା? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ହେଲା ଅକ୍ୟୁଲୋମୋଟର ନର୍ଭ। ତ ଅକ୍ୟୁଲୋମୋଟର କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ଆଇ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଇନ୍ କଞ୍ଜକ୍ସନ୍ ୱିଥ୍ CN4 ଆଣ୍ଡ CN6, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଆଇ ମୁଭମେଣ୍ଟକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ, କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅକ୍ୟୁଲୋମୋଟର ନର୍ଭ। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଆସିଲା କ'ଣ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଟ୍ରକ୍ଲିୟର୍ ନର୍ଭ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଆଇଭି ନର୍ଭ। ତ ଆଇଭି ନର୍ଭ ଆମର ଟ୍ରକିଆଲ୍ ନର୍ଭ କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ଡାଉନୱାର୍ଡ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ଆଇଜ୍, ତ ଆମର ତଳକୁ ଯେଉଁ ଆଖି ମୁଭମେଣ୍ଟ ହୁଏ ତାକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ, କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଟ୍ରକ୍ଲିୟର୍ ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଭଲସେ ଦେଖୁଥାନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କୁ ଏ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଗୋଟେ 2 ମାର୍କ ଆସିବ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କେଉଁ ନର୍ଭର କାମ କ'ଣ ବୋଲି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ନେକ୍ସଟ କ'ଣ ରହିଲା? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଟ୍ରାଇଜେମିନାଲ୍ ନର୍ଭ। ତ ଟ୍ରାଇଜେମିନାଲ୍ ନର୍ଭ ହେଉଛି ଆମର ଭି ନର୍ଭ। ଭି ନର୍ଭର କ'ଣ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ଫେସିଆଲ୍ ସେନ୍ସେସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଜ ମୁଭମେଣ୍ଟ। ତ ଆମର ଜ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଆଉ ଫେସିଆଲ୍ ସେନ୍ସେସନ୍କୁ ଆମର ଟ୍ରାଇଜେମିନାଲ୍ ନର୍ଭ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ 6 ନର୍ଭ, ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ଆମର ଭିଆଇ। ଭିଆଇ କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆବ୍ଡୁସେଣ୍ଟ ନର୍ଭ, କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ଆଉଟୱାର୍ଡ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ଆଇ। ତ ଆଉଟୱାର୍ଡ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ଆଇକୁ କିଏ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କଲେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆବ୍ଡୁସେନ୍ସ ନର୍ଭ। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ 7 ନମ୍ବରରେ, ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା ଆମର କେତେ ନା ଭି ଡବଲ୍ ଆଇ ନର୍ଭ, ଫେସିଆଲ୍ ନର୍ଭ, କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ଦି ମସଲ୍ ଅଫ୍ ଫେସିଆଲ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଆଜ୍ ୱେଲ୍ ଆଜ୍ ପାର୍ସିଆଲି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ୟୋର୍ ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ଟେଷ୍ଟ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଲେ ଫେସିଆଲ୍ ନର୍ଭ କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ଫେସିଆଲ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଆଜ୍ ୱେଲ୍ ଆଜ୍ ଆମର ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ଟେଷ୍ଟକୁ ବି ମଧ୍ୟ ଆମର କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରିଥାଏ। ତ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର 8 ନମ୍ବର ନର୍ଭ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଭି ଟ୍ରିପଲ୍ ଆଇ ନର୍ଭ କ'ଣ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଭେଷ୍ଟିବୁଲୋ କକ୍ଲିୟର୍ ନର୍ଭ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ବାଲାନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ହିୟରିଂ। ଆମର ଏଇଟା ବାଲାନ୍ସରେ ହେଲ୍ପ କରେ, କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ, ଆଉ ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ହିୟରିଂକୁ ମଧ୍ୟ ଆମର ଭେଷ୍ଟିବୁଲୋ କକ୍ଲିୟର୍ ନର୍ଭ ହେଲ୍ପ କରିଥାଏ ବା କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରିଥାଏ। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ IX ନର୍ଭ କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଗ୍ଲୋସୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ୍ ନର୍ଭ। ତ ଗ୍ଲୋସୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ୍ ନର୍ଭ କ'ଣ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ପାର୍ସିଆଲ୍ ସେନ୍ସ ଅଫ୍ ଟେଷ୍ଟ, ଫାରିଞ୍ଜିଆଲ୍ ସେନ୍ସେସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଗ୍ୟାଗ୍ ରିଫ୍ଲେକ୍ସ। ତ ଆମର ସେଇଟା କେଉଁ ନର୍ଭ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଗ୍ଲୋସୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ୍ ନର୍ଭ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁଟାକି ଆମର 10 ନମ୍ବର ନର୍ଭ କିଏ? ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଏକ୍ସ ନର୍ଭ, ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ। ଭାଗସ୍ ନର୍ଭ କ'ଣ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରେ? କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ସ ହାର୍ଟ ରେଟ୍,
पेरिस्टालसिस स्वेटिंग स्पीच एंड पार्शियली द गैग रिफ्लेक्स जोटा कि राइट आंसर है देन देखो आम एक्साइन नर्व किए दैट इज एक्सेसरी नर्व जोटा कि कौन कंट्रोल करे कंट्रोल शोल्डर सर्गिंग एंड हॉरिजॉन्टल हेड रोटेशन देन देखो एक्स डबल आई आम बार नंबर जोटा कि लास्ट दैट इज कौन हाइपोग्लोसल नर्व जोटा कि कौन करे कंट्रोल टंग मूवमेंट दैट इज आम स्पीच रे हेल्प करता है ठीक अच्छे तो भावी आपने निश्चित बुझीगले आम जो बार गोटी रहा कौन आम क्रानियल नर्व आ तार कौन कौन काम आपको स्क्रीनशॉट उठे निश्चिंत रखिपारे आपंकर लाइफ सारा यहाँ आपको जमी मन रखने लिखिकी रखु ठीक अच्छे तो आपने भावे निश्चिंत बुझीपारे तो आपको आउ गोटे मोस्ट इंपोर्टां कथ कह देखो लार्जेस्ट क्रानियल नर्व सब मन रखिथे लार्जेस्ट लार्जेस्ट क्रानियल नर्व किए दैट इज आम ट्राइजेमिनल नर्व स्मॉलेस्ट क्रानियल नर्व किए दैट इज आम ट्रोक्लियर नर्व देखो लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट देन लॉन्गेस्ट किए लॉन्गेस्ट होची भागस ठीक अच्छे मन रखु आपको निश्चिंत कन्फ्यूजन कर लार्जेस्ट किए लॉन्गेस्ट किए तो लार्जेस्ट होची ट्राइजेमिनल लॉन्गेस्ट होची भागस ठीक अच्छे तो भाव जब निश्चिंत मन रखिए बोली तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी छः नंबर क्वेश्चन देखो रेस्पिरेटरी सेंटर इज लोकेटेड आट तो आम रेस्पिरेटरी जो अच्छी सेंटर तो आम से कौटी ब्रेन ना कौटी लोकेटेड थाए ऑप्शन ए सेरेब्रम लोकेटेड थाए ना पॉन्स रे लोकेटेड थाए ना मेडुला ओब्लोंगाटा रे लोकेटेड थाए ना स्पाइनल कॉर्ड रे लोकेटेड थाए ठीक अच्छे तो रेस्पिरेटरी सेंटर आमर कौटी लोकेटेड थाए आपको ये राइट आंसर कहबार अच्छे तो कौटी लोकेटेड थाए यदि आपको जना थाए सांगे सांगे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु तो राइट आंसर कौन हाँ आपको कही रखुच्छी एट रेस्पिरेटरी सेंटर रहा मेडुला ओब्लोंगाटा रे लोकेटेड थाए जोटा कि ब्रेन में थाए मेडुला ओब्लोंगाटा ठीक अच्छे आपको मुझे देखे दूसरी देखो एक्सप्लेनेशन कौन कहला तो रेस्पिरेटरी सेंटर इज लोकेटेड इन द मेडुला ओब्लोंगाटा एंड इज इनवॉल्व इन द मिनिट टू मिनिट कंट्रोल ऑफ ब्रीदिंग ठीक अच्छे तो आम आपने जाने रेस्पिरेटरी सेंटर टाइम कौट थाए दैट इज मेडुला ओब्लोंगाटा थाए जोटा कि ब्रीदिंग को कंट्रोल करें ठीक अच्छे भावे आपचिंत बुझीपारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखते आप कौन अच्छी जोटा कि सात नंबर क्वेश्चन सी एस एफ इज सिक्रेटेड फ्रम सी एस एफ कहले कौन दैट इज आम सेरेब्रो स्पाइनल फ्लुइड तो सेरेब्रो स्पाइनल फ्लुइड और आम सी एस एफ आम कौटू सिक्रेसन होता है ठीक अच्छे देखो गोटे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन तो कौन कहला ऑप्शन ए देखो कोरेड प्लेक्सस रु आम सी एस एफ सिक्रेसन होता है ना आराक्नोइड भिलरु आम सिक्रेसन होता है ना बेस ऑफ लैटरल वेंट्रिकल रु आम सी एस एफ सिक्रेसन होता है ना आक्यूट डक्ट रु आम सी एस एफ सिक्रेसन होता है तो सी एस एफ आम कौटू सिक्रेसन होता है आपको ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करार अच्छे तो राइट आंसर कौन हम आपको मुझे रखुच्छी देखो राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन ए इज द राइट आंसर दैट इज कोरोइड प्लेक्सस जैक आम सीपी ठीक अच्छे तो कोरोइड प्लेक्सस रु कौन हुए ना आम सी एस एफ आम सिक्रेसन होता है तो देखो कौन कल एक्सप्लेनेशन ना सी एस एफ इज सिक्रेटेड बाय दि सीपीएस जोटा कि रहा क्लोराइड प्लेक्सस लोकेटेड विदिन द वेंट्रिकल्स लोकेटेड विदिन द वेंट्रिकल्स ऑफ द ब्रेन विथ द टू लैटरल वेंट्रिकल्स बीइंग द प्राइमरी प्रोड्यूसर्स सी एस एफ फ्लोज थ्रू आउट द वेंट्रिकुलर सिस्टम यूनिडिरेक्शनल यूनिडिरेक्शनली इन ए रोस्टल टू कोडल मैनर तो देखो कौन कहला ना आम सी एस एफ टा कौट सिक्रेटेड होता है दैट इज सीपीएस जोटा कि रहा कोरोइड प्लेक्सस ठीक अच्छे देन कौन कहला आम एटा कौट लोकेटेड थाए ना विदिन द वेंट्रिकल्स ऑफ द ब्रेन जोटा कि वेंट्रिकल्स विदिन रे थाए देन कौन कहला विद द टू लैटरल वेंट्रिकल्स बीइंग द प्राइमरी प्रोड्यूसर्स ठीक अच्छे तो टू लैटरल वेंट्रिकल्स जोटा रहा है प्राइमरी प्रोड्यूसर्स ऑफ सी एस एफ देन कौन कहला ना सी एस एफ टा केमी फ्लो हुए थ्रू आउट द वेंट्रिकुलर सिस्टम यूनिडिरेक्शनली इन ए रोस्ट्राल टू कोडल मैनर तो ये आपको कन्फ्यूजिंग करो थो तो सी एस एफ टाइम कौन हुए ना यूनिडिरेक्शनली फ्लो हुए जोटा कि गोटे दिग को फ्लो हुए आ तार डिरेक्शन टा केमी ना रोस्ट्राल टू कोडल जोटा कि कौन ना टॉप टू बॉटम ठीक अच्छे आम स्पाइनल कॉर्ड टॉप टू आम बॉटम को आम स्पाइनल कॉर्ड टॉप टू आम बॉटम को सी एस एफ टा फ्लो होता है ठीक अच्छे तो रोस्ट्राल टू कोडल कहले स्पाइनल कॉर्ड टॉप टू आम बॉटम को फ्लो होता है सी एस एफ फ्लो ठीक अच्छे तो भावे आपने निश्चिंत बुझीपारे तो ठीक अच्छे इमेज टी देखी नि इमेज रे कौन कहला ना यहाँ रहा देखो कोरोइड प्लेक्सस जोटा कि कौन ना सी एस एफ आम प्रड्यूस करुच्ची देखो ये लैटरल वेंट्रिकल यहाँ रहा थर्ड वेंट्रिकल देन रहा फोर्थ वेंट्रिकल जो थे कि सी एस एफ आम कौन हो प्रड्यूस होता है आम सिक्रेट होता है देन कौन होता है ना आम सेंट्रल कानाल देकर ये कौन हुए ना आम स्पाइनल कॉर्ड रहा देन आम स्पाइनल कॉर्ड में फ्लो होता है तो ठीक अच्छे नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन टी देखो कौन अच्छी नॉर्मल रेंज ऑफ आईसीपी इज ठीक अच्छे तो आईसीपी कहले कौन दैट इज आम इंट्रा क्रानियल प्रेसर
तो नॉर्मल आमर इंट्राक्रानियल प्रेशर केते आपनको एटी कमेंट सेक्शन कमेंट करबार अछि बा राइट आंसर कहबार अछि। तो राइट आंसर कोन हबो एटी जमरो आईसीपी रो नॉर्मल रेंज केते ऑप्शन देखंतु 0 रु 5 एमएमएमजी ना आमर 5 रु 10 एमएमएमजी ना 5 रु 15 एमएमएमजी ना 15 रु 20 एमएमएमजी होजी आमर नॉर्मल आईसीपी। तो राइट आंसर केते दैट इज ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज 5 रु 15 होजी कोन आमर नॉर्मल रेंज ऑफ आईसीपी। ठीक अच्छे तो भाव आप निश्चित बुझी पारे आम इंट्राक्रानियल प्रेशर रो नॉर्मल रेंज होची 5 रु 15 mmHg। ठीक अच्छे तो देखो आपको मुझे एक्सप्लेनेशन में कहूँ कौन कहला ना नॉर्मल एडल्ट आईसीपी इज डिफाइंड आज 5 to 15 mmHg आईसीपी वैल्यूज ऑफ 20 to 30 mmHg रिप्रेजेंट माइल्ड इंट्राक्रानियल हाइपरटेंशन। ठीक अच्छे तो कौन कहला ना आम जो 15 रु अधिका हो 20 to 30 भितर रोचे आईसीपी आम कौन भी कही था ना माइल्ड इंट्राक्रानियल हाइपरटेंशन कही था जोटा कि आम इंट्राक्रानियल प्रेशर तरह रेज थाए। ठीक अच्छे तो भाव आप निश्चित बुझी पारे तो आम एवं नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा जोटा कि आपको कहार अच्छे तो देखते भले से क्वेश्चन टी कौन देखिए आपको जब राइट आंसर जाना था सांगे सांगे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे आउ हाँ जब आपको जाना ना नेक्स्ट वीडियो को वेट करते मुझे तरह राइट आंसर तो फुल्ली एक्सप्लेनेशन करेंगे। देखते कौन क्वेश्चन टी नंबर्स ऑफ स्पाइनल नर्व्स दैट एक्जिट फ्रॉम द स्पाइनल कॉर्ड आर तो कौन कहला देखो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भलसे पढ़ु कौन कहला आमर केतोटी स्पाइनल नर्व आम स्पाइनल कॉर्ड रु बाहरी। ठीक अच्छे तो आम स्पाइनल नर्व ये केतोटी आपको ये क्वेश्चन पचार। ठीक अच्छे ऑप्शन देखो 26 टी ना 31 टी ना 33 ना 24 तो आम केतोटी स्पाइनल नर्व आम स्पाइनल कॉर्ड रु बाहरी आपको ये कमेंट्स कमेंट करार अच्छे तो देखा कैसे पाला राइट आंसर जना आ गए यहाँ भी गोटे इंटरेस्टिंग इजी क्वेश्चन देखा कैसे पिला राइट आंसर जानते बोली जदि जना था सांगे सांगे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु। तो ठीक अच्छे आ राइट आंसर मुझको निश्चय नेक्स्ट वीडियो में कहीदेवी। तो ठीक अच्छे कन्फ्यूज हुए देखा कैसे पिला राइट आंसर दौरान तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तो नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखते कौन अच्छी 10 नंबर व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ब्रेन एरिया रेगुलेट्स बॉडी टेम्परेचर। तो ठीक अच्छे तो आम कौन कहला ना ब्रेन रो एरियाटा आम बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करे आपको ये कहार अच्छे ऑप्शन देखो सेरेब्रम ना सेरेबेलम ना हाइपोथैलेमस ना हिप्पोकैम्पस। ठीक अच्छे तो भावे यहाँ बहुत पिला राइट आंसर देते आ समस्त राइट आंसर देते। ठीक अच्छे तो कौन कहला ना आम ब्रेन रो एरिया आम बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करें। ठीक अच्छे कौन राइट आंसर हम देखा कैसे पिला राइट आंसर जना जदि आपको जना था सांगे सांगे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु मुझे जापरि हाँ पे यार राइट आंसर निश्चिंत जानते हैं बोली। ठीक अच्छे तो राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज हाइपोथैलेमस। मन रखुद आम हाइपोथैलेमस कौन कै दैट इज रेगुलेट द बॉडी टेम्परेचर बॉडी टेम्परेचर को किए रेगुलेट करे दैट इज हाइपोथैलेमस। ठीक अच्छे आपको एक्सप्लेनेशन में देखिए देखो कौन कहला ना द फिजियोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ द बॉडी कोर टेम्परेचर टेक्स प्लेस प्राइमरीली थ्रू द हाइपोथैलेमस which assumes the role of the body's thermostat. This organ possesses a control mechanism as well as a key temperature sensor which are connected to nerve cells called thermoreceptor. तो कौन कहला ना आम जो रहा हाइपोथैलेमस मेनली कौन करें जोटा कि आम बॉडी रो टेम्परेचर को रेगुलेट करें। ठीक अच्छे भाई आप निश्चित बुझी पारे आउ हाँ यहाँ हूँ फोनपे और पेटीएम नंबर जब आप भिडियो टी भल टी इंटरेस्टिंग लगी है और मो हार्डवर्क को सपोर्ट करने आपने चाहूँ देन ये आपको किसी भी अमाउंट आपने पेमेंट करेंगे आउ गोटे मोस्ट इंपोर्टेंट कथ जब आपने किसी भी अमाउंट आपको पेमेंट कर 100, 200, 300 जहाँ भी पेमेंट करुँच तार स्क्रीनशॉट आमको यही नंबर में व्हाट्सअप अच्छे आमको डायरेक्ट सेंड करूँ आम आपको सेंड कला गोटे इंटरेस्टिंग यूनिक ग्रुप में आड करदेव जो थी आम किसी ओटीपी रिलेटेड टीप्स देन आम किसी क्वेश्चन आंसर पीडीएफ आपको प्रोवाइड करूँ। ठीक अच्छे बहुत पिला आड हो गले जब आप जॉइन होना जैसे आपने किसी भी पेमेंट करके आपने स्क्रीनशॉट शेयर करले आम आपको आड करदेव। तो ठीक अच्छे तो एमती आमको सपोर्ट करता आम आपको यही भाई इंटरेस्टिंग वीडियो प्रोवाइड करूँ आउ हाँ जब आपको वीडियो भल लगी है निश्चित वीडियो को लाइक करूँ कमेंट करूँ आप सांग सहित आपको सब ग्रुप में वीडियो को शेयर करूँ जमीक सब पिला वीडियोर लाभ पाइपर आज जब आपने चैनल को एपर्त सब्सक्राइब करना ये जाए जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करूँ आउ बेल आइकन को अल्ले रखु यही इंटरेस्टिंग वीडियो सर्वप्रथमें आपने देखापी आउ जदि आप पूर्व क्लास वीडियो सब देखी ना आपने निश्चिंत तले डिस्क्रिप्शन लिंक अच्छे जाकर भिजिट करूँ आपको निश्चिंत हेल्पफुल लगे आउ जदि व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप जॉइन ना एपर्तंत जाए तो निश्चिंत तले डिस्क्रिप्शन लिंक अच्छे जाकर जल्दी जल्दी जॉइन होती आम से किसी भी अपडेट किसी भी इंटरेस्टिंग वीडियो आगे छाड़ू आपने सर्वप्रथम पारे। तो ठीक अच्छे आज भिडियो ये रखा नेक्स्ट देखा आगामी एमती गोटे इंटरेस्टिंग वीडियो सहित तो आज भी रही जय जगन्नाथ।